नमस्कार दोस्तों, आपका इंडियन फार्माटेक में स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक नई मेडिसिन की। आज हम बात करेंगे कोरेक्सटी सिरप की, जो कि 100 ml में आता है। तो बात करें सबसे पहले हम इसके ब्रांड की, तो जो कोरेक्सटी है वो है हमारा फाइजर का ब्रांड। जी हाँ दोस्तों, ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है, ये उसी का ब्रांड है कोरेक्सटी। जी दोस्तों, अगर बात करें हम इसके कंपोजिशन की, इसके यूज़ की, इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो इससे पहले मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि मेरा आने वाला वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं कोरेक्सटी। ये आपके सामने है जो कोरेक्सटी है, ये 100 ml में है। ये फाइज़र का ब्रांड है, जो कि आपको ईज़िली मार्केट में मिल जाएगा। अगर हम बात करें इसके पैकिंग की, तो इसका पैकिंग जो है वो कुछ इस टाइप से दिखता है। आप देख सकते हो 100 ml में है, कोरेक्सटी सिरप है, सिरप फॉर्म में है, ओरल डोजेस फॉर्म है। इसको हम ओरल रूट से लेते हैं, मीन्स बाई माउथ। जी दोस्तों, अगर बात करें हम इसके केमिकल कंपोजिशन की, कंपोनेंट्स की, इसमें कौन कौन सी मेडिसिन डाली गई हैं जो इसमें वर्क करती हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं हम इसके यूज़ की, उसके बाद बात करेंगे इसके हम कंपोजिशन की। जो इसका जो कार्टून है इस पे ही मेंशन किया गया है किस किस में यूज़ करते हैं। तो कोरेक्सटी कफ सिरप 100 ml एंटी एलर्जिक, मीन्स ये एलर्जिक रिएक्शन जो हो रही हैं उनमें ये बहुत ही अच्छा वर्क करेगा। एंटी टसिव मीन्स फॉर ड्राई कफ, ये एंटीटसिव की तरह वर्क करता है। मीन्स हमको जो सूखी खांसी आती है उसमें इसका बहुत ही अच्छा यूज़ है। जैसे एलर्जिक में जैसे क्या हो गया, हमारा किसी को डस्ट एलर्जी होती है, तो जैसे ही उनकी डस्ट जो है वो रेस्पायरेशन के थ्रू बाय नोज़ जब वो डस्ट अंदर जाती है तो वहाँ पे एलर्जिक रिएक्शन कॉज करती है, वहाँ पे इरिटेशन करती है एयरवेज में। और जब एयरवे जो हमारी एयर पाइप है उसमें जब इरिटेशन होता है तो वहाँ पे हमें जो है खांसी है या छींकें हैं बहुत ही ज़्यादा आने लगती हैं। तो उस टाइप की जो एलर्जिक रिएक्शन हो रही हैं उनमें एक कोरेक्सटी से हम उसको रोक सकते हैं। अगर बात करें एंटीटसिव की, जो ड्राई कफ होता है, क्योंकि कफ जो है वो दो टाइप का होता है, एक ड्राई एक वेट। वेट में होता है स्पुटम का फॉर्मेशन होने लगता है, लेकिन ये है ड्राई कफ, इसमें सूखी खांसी इसको हिंदी में कहते हैं। बात करें अगर हम इसके कंपोजिशन की, तो इसमें कंपोजिशन है वो ट्राइप्रोलिडीन हाइड्रोक्लोराइड कोडीन फॉस्फेट फॉर्म में, और ट्राइप्रोलिडीन है वो हाइड्रोक्लोराइड मीन्स HCl फॉर्म में, क्योंकि ये साल्ट फॉर्म में मेडिसिन सभी जो हैं वो साल्ट फॉर्म में ही वर्क करती हैं। तो हम बात करें इसके कंपोजिशन की, तो इसमें जो 5 ml जो सिरप है, यानी कि 5 ml सिरप में जो क्वांटिटी होगी ट्राइप्रोलिडीन की वो होगी 1.25 mg, मीन्स 1.25 mg होगा। और कोडीन की बात करें तो कोडीन फॉस्फेट फॉर्म में होगा 10 mg, यानी कि 5 ml में ट्राइप्रोलिडीन 1.25 mg और कोडीन है वो 10 mg है। ये शेड्यूल H1 ड्रग है, मीन्स इसको सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पे ही प्रिस्क्राइब करने वाली मेडिसिन है। इसको सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पे ही दिया जा सकता है रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के। अगर हम बात करें दोनों साल्ट के कुछ करेक्टर्स के बारे में, तो जो ट्राइप्रोलिडीन है वो एक एंटी एलर्जिक एंटीहिस्टामाइन मेडिसिन है ट्राइप्रोलिडीन, और ये क्या करता है, एंटी कोलिनर्जिक एक्टिविटी भी रखता है, एंटी कोलिनर्जिक एक्टिविटी रखता है। तो मीन्स जो ट्राइप्रोलिडीन है वो एंटीहिस्टामाइन है, मीन्स ये हिस्टामाइन के सेक्रेशन को रोक देगा, जिसकी वजह से क्या होगा, ब्रेन पे सिग्नलिंग मेरी रुकेगी। तो वहाँ पे क्या होगा, हम जो एंटीहिस्टामाइन है तो ये एलर्जी में ज़रूर वर्क करेगा, इसीलिए ट्राइप्रोलिडीन है वो एलर्जी में वर्क करता है, तो इसीलिए इसको हमें एंटी एलर्जिक की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मेरा दूसरा जो साल्ट है वो है कोडीन फॉस्फेट। जो कोडीन फॉस्फेट है वो उसका मेनली क्या वर्क है, जो कोडीन फॉस्फेट है वो एक ओपॉइड एनाल्जेसिक है, मीन्स ये जो है हमारे CNS जाकर CNS पे एक्ट करता है। CNS पे एक्ट करने के बाद वहाँ पे एनाल्जेसिया प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारे ब्रेन को सिग्नलिंग नहीं हो पाती है कि मेरे जो एयर पाइप है उसमें क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, उसको पूरी तरीके से जो उसकी सिग्नलिंग है उसको सप्रेस कर देता है, जिसकी वजह से हमें जो खांसी है वो रुक जाती है। लेकिन ये
इसका बहुत बड़ा साइड इफ़ेक्ट भी है, क्योंकि इसमें जो कोडीन फॉस्फेट है वो एक ऑपियोइड एनाल्जेसिक है। मीन्स ये क्या करेगा, थोड़ा सा मतलब सेडेशन कॉज करता है, इसीलिए इसको हम कोई भी अगर मशीन ऑपरेट कर रहे हैं या कोई हम ड्राइविंग कर रहे हैं तो उस टाइम पे हम कोरेक्स टी का यूज़ नहीं करेंगे। कोरेक्स टी को हम नहीं यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये हमारा क्या करता है, सेडेशन कॉज करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारा जो सीएनएस पे जो हमारा कमांडिंग है वो इतनी अच्छी नहीं हो पाती और कुछ ऐसा वैसा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए हम कोई ड्राइविंग करेंगे या किसी मशीन को ऑपरेट करेंगे तो उस पेशेंट को हम कोरेक्स टी नहीं दे सकते हैं। वो पेशेंट्स, इस टाइप के पेशेंट नहीं लेंगे कोरेक्स टी को। और इसमें देखा क्या गया है कि हल्का हल्का जो है नशा की तरह, मतलब क्योंकि इसमें कोडीन है जो कि ऑपियोइड है, यानी कि ये हमारा जो ओपियम है उसी का ही डेरिवेटिव है, मॉर्फिन है। एक्चुअली ये जो कोडीन जो होता है, कोडीन वर्क कैसे करता है, कोडीन जो है वो मॉर्फिन की तरह की फॉर्म में मेटाबोलाइट बनाता है और कोडीन का मेटाबोलाइट ही एक्शन करता है। और इसमें जो कोडीन फॉस्फेट है वो क्या करता है, जो हमारा म्यू ऑपियोइड रिसेप्टर होता है उसी के साथ बाइंड होता है, जिसे हम MOR भी कहते हैं। MOR के साथ बाइंड होकर वहाँ पे अपना वर्क दिखाता है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, दोस्तों को भी शेयर करें। जी दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए इंडियन फार्माटेक।